नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज सुबह जब मैं उठा तो मैंने सोचा खेत से ट्रैक्टर वहाँ खड़ा कर देता हूँ गैराज में। और फिर मैंने कमेंट पढ़े मेरे कि उसमें प्रदीप पटेल साहब हैं और एक एन पंजाब जो हमारे व्यूवर्स हैं, उन्होंने कहा कि सर आपके ट्रैक्टर का आरपीएम काम ही नहीं कर रहा है, आरपीएम मीटर। तो मैंने भी नहीं देखा था उस दिन, क्योंकि 4 महीने बाद स्टार्ट किया था। तो चलिए आज उसको भी देख लेते हैं कि क्यों काम नहीं कर रहा है। और प्रदीप पटेल साहब और एन पंजाब साहब का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे बताया, मुझे जानकारी दी। और आज सुबह जब मैं उठा हूँ तो मुझे चाबी नहीं मिली ट्रैक्टर की नहीं मिली। तो मैंने सोचा कि बिना चाबी के स्टार्ट कर लेता हूँ। फिर मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना ली जाए। तो चलिए मैं अभी आपको बताऊँगा कि बिना चाबी के कैसे ट्रैक्टर स्टार्ट होगा। काफ़ी हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको तो पता ही होगा, कुछ व्यूवर्स को अगर नहीं पता है तो मैं बताऊँगा आपको कैसे स्टार्ट होगा। इसके लिए हमें बोनेट खोलना पड़ेगा, तो बोनेट को खोल लेते हैं ट्रैक्टर के पहले। तो चलिए बोनेट खुल गया ट्रैक्टर का। तो इसकी मैं पूरी जानकारी देता हूँ कि कई बार क्या होती है, चाबी हमारी जेब में होती है, लेकिन क्या करते हैं हम बैटरी के जो प्लस माइनस पॉइंट होते हैं ना, गलत लगा देते हैं। तो उस वजह से ना ये फ्यूज उड़ जाता है। अब फ्यूज कौन सा ये बताऊंगा फिर आपको। कई बार क्या होता है हम लोग बाहर हैं, प्लस माइनस हमने बैटरी उतार के गलत लगा दी, हो सकता है इमरजेंसी में। अब कैसे करें। तो ये वाला जो फ्यूज है दोस्तों, ये देख रहे हो आप, यहाँ से जुड़ा हुआ भी है ये वाला फ्यूज है ना, उड़ जाता है अगर प्लस माइनस आपने गलत लगा दिया हो तो चाबी है भी आपके पास तो भी काम नहीं करेगी। तो ये 25-30 रुपए का आता है फ्यूज। ये कि सभी ट्रैक्टरों में कॉमन रहता है, किसी में कहीं और जगह लगता होगा, इसमें कहीं और जगह लग रहा है, बस फर्क सिर्फ इतना है। तो इसकी वजह से चाबी कई बार काम भी नहीं करती अगर ये उड़ जाए। तो देखो आप जुड़ा हुआ अभी ये फ्यूज, अगर ये नया लाने की जरूरत नहीं है। अगर ये उड़ भी जाए ना तो ये जो तार है बीच में से देख रहे हो आप, ये तार बीच में से अलग हो जाएंगे। तो इनको आप जोड़ भी सकते हो प्लास से या पेचकस से, है ना। तो बिना चाबी के स्टार्ट कर लेते हैं एक बार इसको, फिर बात करते हैं आरपीएम मीटर की। तो बिना चाबी से स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए, आपको चाहिए एक प्लास, है ना। प्लास चाहिए, या चाबी वगैरह भी होगी, पाने पेचकस भी होंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन इसमें थोड़ा सेफ्टी रहती है क्योंकि इसमें है ना रबर रिंग लगी हुई है बाहर, तो थोड़ा सेफली हम स्टार्ट कर पाएंगे। तो करना कुछ नहीं है, ये जो अल्टरनेट है ना, ये करंट बनाने वाला, इनके ये जो नीचे वाला पॉइंट है इसको छुओ और ऊपर वाले को छुओ एक साथ। ये देखिए स्पार्क हुआ, है ना। तो मैं सीधे हाथ से पकड़ लेता हूँ प्लास को ताकि मैं थोड़ी टाइट ग्रिप बना सकूँ। करना कुछ भी नहीं, चाबी नहीं है इसमें, ये देखिए चाबी नहीं लगी इसमें, है ना। एक बार बंद करके फिर दिखा देता हूँ। तो कई बार ऐसा हो जाए और ना पता हो किसी हमारे व्यूवर्स को, किसी भाई को, तो चिंता नहीं करनी है। आप बस एक प्लास या चाबी भी ले सकते हो। चाबी में क्या करना, आप प्लास्टिक या फिर रबर रिंग लगा लेना। प्लास सबसे बेस्ट है, नीचे टच करें फिर ऊपर टच करें, स्पार्किंग तो होगी इसमें, है ना। तो ये तो स्टार्ट हो गया अपना ट्रैक्टर बिना चाबी के। अब दोस्तों ये कि सेफ है, यानी ये सेफ है पूरा, लेकिन करना नहीं चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए बिना चाबी के स्टार्ट। अगर आपके पास चाबी है तो चाबी से स्टार्ट करो। तो देख रहे हो आप काले काले से निशान पड़ने लगे यहाँ पे जलने के, तो ये निशान पड़ने लगेंगे, फिर यहाँ कार्बन जमा हो जाएगा, फिर आगे दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए अगर आपके पास चाबी है तो चाबी से स्टार्ट कर लो। इन इमरजेंसी केस आपका चाबी नहीं है तो आप इसे स्टार्ट कर सकते हो। और इसलिए अगर ट्रैक्टर में आप चाबी निकाल भी लेते हो तो फिर भी आपका ट्रैक्टर स्टार्ट हो सकता है। इसलिए अपने ट्रैक्टर का अगर आप ऐसी जगह खड़ा कर रहे हो तो स्टीयरिंग ज़रूर लॉक करें, क्योंकि बिना चाबी के भी आपका ट्रैक्टर आसानी से स्टार्ट किया जा सकता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक लॉक लगा सकते हैं। इस लॉक का भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो ये था आज का वीडियो हमारा कि कैसे स्टार्ट करें बिना चाबी के ट्रैक्टर। थैंक यू सो मच दोस्तों। और 500 लाइक तो मार ही देना इस वीडियो पे प्लीज़, है ना। 500 लाइक का हम टारगेट रखते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो। थैंक यू सो मच।